बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो के अंदर आपको नज़र आ रहा होगा कि ये रिवर्स वॉल है जो इन्वर्टर एयर कंडीशन के अंदर स्पेशली लगाया जाता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम आप लोगों को यही बताने वाले हैं कि रिवर्स वॉल क्या है और इसका बेसिक काम क्या है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास एक मेरी वर्किंग टेबल के ऊपर जो पड़ा हुआ है, मेरे पास ये वाल जो है रिवर्स वॉल न्यू है, जिसको हमने तब्दील करके लगाना है। इसको क्यों लगाना होता है इसके ऊपर भी मैं आपको समझा देता हूँ। थोड़ा सा कोशिश करूँगा ज़्यादा लंबी वीडियो ना बने, छोटी वीडियो बने। ये देखें, ये पुराना जो वाल है मैंने इसको कट करके रखा है। ये बिल्कुल वाज़े नज़र आ रहा है आप लोगों को, इसको मैंने कट करके रखा है। ठीक है, अब इस वाल के अंदर प्रॉब्लम ये थी कि ये जो था, ये कैपिलरी की तरफ अगर आप गौर करेंगे तो देखें लीकेज है यहाँ से। ठीक है, ये यहाँ से लीकेज है, ये यहाँ कैप से भी लीकेज है, ये इस जगह से भी लीकेज है। तो प्रॉब्लम यही बन रही थी कि अगर मैं इसको दोबारा से गैस चार्ज करता हूँ इन्वर्टर एयर कंडीशन को, तो यही होगा कि गैस दोबारा से लीक हो जाएगा। ठीक है, लेकिन हमें क्या करना है, हमें तो इस वाल का यूज़ करना है। तो अब इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। कभी भी ऐसा लीक होगा आपका वाल तो आप लाजमी उस वाल को चेंज करके नया लगा दें। ठीक है, ये नया हम मार्केट से लेके आ गए हैं। ये कहाँ से मिल जाएगा, और ये तकरीबन RAC की पार्ट्स वाले जितने भी हार्डवेयर वाले होते हैं, ये हर उस दुकान पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, डिफरेंट प्राइस इसके हो सकते हैं, 5000, 6000, 7000, 4000, बहुत अलग अलग प्राइस इसके हो सकते हैं क्वालिटी के हिसाब से। ठीक है, आपको किस क्वालिटी का कैसा मिलेगा वो तो आपको शॉपकीपर ही बता देगा। ठीक है, अब ये वॉल का काम क्या होता है, देखिए इन्वर्टर एयर कंडीशन के अंदर हमारा बेसिक काम ये होता है कि हमारे सिस्टम को हीटिंग मोड पे भी काम करना होता है और उसको कूलिंग मोड पे भी काम करना होता है। ठीक है, हीटिंग मोड पे काम करने का पर्पज़ ये होता है कि हम अगर कोई ऐसी जगह पे रहते हैं जहाँ पर ठंड ज़्यादा है, टेम्परेचर ठंड का ज़्यादा हो जाता है, 12 तक जाता है या इससे भी लो जाता है, तो वहाँ पर ज़्यादातर मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप इन्वर्टर AC को लगाएं, आपके लिए बहुत बेहतर होगा। अगर आप बिजली की बात करें तो बिजली के ऊपर भी आपको जहाँ पर बिजली ज़्यादा आ रही हो, जैसे कि आप एक AC आपने लगाया हुआ है और AC के अंदर आपको ये फेस करना पड़ रहा है कि वो वोल्टेज ज़्यादा लेता है, आपका बिल ज़्यादा आता है, तो उसके ऊपर भी आपको इन्वर्टर AC को प्लेस करना चाहिए। क्योंकि इस इन्वर्टर एयर कंडीशन के अंदर जो कंप्रेसर यूज़ किया जाता है उसके RPM वो एयर कंडीशन की सेटिंग के हिसाब से, आपके रूम के टेम्परेचर के हिसाब से अप एंड डाउन करता रहता है। जबकि अगर आप नॉर्मल AC की बात करेंगे तो उसके अंदर ये चीज़ें नहीं होती हैं, वो अप एंड डाउन नहीं करता है, उसके RPM एक ही स्पीड में रहते हैं, तो जिसकी वजह से वो बिल ज़्यादा लेता है। लेकिन इन्वर्टर एयर कंडीशन का जो कंप्रेसर होता है उसके RPM कम ज़्यादा होते रहते हैं। इसका कंप्रेसर ऑफ नहीं होता है, लेकिन इसका कंप्रेसर के RPM जो होते हैं वो कम हो जाते हैं। ठीक है, जिसकी वजह से वो बिजली कम यूज़ करता है। तो आप इन्वर्टर AC जहाँ पर आपको बिलिंग का इशू है तो वहाँ पर भी यूज़ करें। और सेकेंडली देखें, ये आपको नज़र आ रहा होगा, मैं थोड़ा सा ये बेसिक भी समझा देता हूँ आपको, ये काम किस तरह करता है। छोटी सी बात आपको समझा देता हूँ, बाद में मैं डिटेल से इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊँगा, फिर आपको समझा दूँगा। देखें, ये इसके अंदर आपको एक गैप नज़र आ रहा है, ये जो लाइन है ये इसके एवोपरेटर पे जा रही है, ये जो लाइन है ये इसके कंडेंसर पे जा रही है। अभी जिस तरफ आपको ये गैप नज़र आ रहा है, जो सील नज़र आ रही है, ये सील इस तरफ पड़ी है, तो इसका मतलब ये है कि इस वक्त ये एवोपरेटर वाली लाइन इसकी बंद है और इस वक्त ये कंडेंसिंग लाइन में काम कर रहा है। अगर हम इसको रिमोट से सेटिंग को थोड़ा सा चेंज करते हैं, मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये देखें, रिमोट से सेटिंग को थोड़ा सा अगर आप चेंज करेंगे तो ये देखें, ये सील यहाँ आ जाएगी, प्रेशर बनता है, सील यहाँ आ जाती है और यहाँ से कंडेंसर का पॉइंट बंद हो जाता है। और इसके बाद आपका जो रिवर्स वॉल है वो डायरेक्ट एवोपरेटर के ऊपर आपकी कंप्रेसर से डिस्चार्ज कर रहा होता है प्रेशर को। ठीक है, तो ये छोटी सी वीडियो आपको बना के दिखाने का मकसद यही था कि आपको इसकी नॉलेज हो जाए। मैं इसके ऊपर पूरी एक बड़ी वीडियो बनाऊँगा, डिटेल से उसके ऊपर बात करूँगा, इसके एक्सपेंसेस के हवाले से भी बात करूँगा, इसकी रिपेयरिंग के हवाले से भी बात करूँगा, और इसका वर्किंग किस तरह होता है मैं पूरी डिटेल से आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, ताकि अपलोडेड वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे और आप लोग हमारी वीडियो से फ़ायदा उठाते रहें। तो रिवर्स वॉल यही है, इसका बेसिक जो था वो मैंने आपको बता दिया। अब इसकी बारीकी जो है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बना के बताऊंगा कि इसका काम क्या होता है। ठीक है, तो किस तरीके से ये वर्किंग करता है सिस्टम के अंदर, मैं पूरी डिटेल से आपसे बात करूंगा। तो अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान, फ़ी अमानिल्लाह।